फ्रेंड्स, मैं आपका स्वागत करता हूँ इस न्यू वीडियो में। तो दोस्तों, मैं आपका दोस्त विनय लेकर आ चुका हूँ एक और न्यू वीडियो। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बनाने वाले दोस्तों मिनी JBL स्पीकर मॉडल। तो इसको बनाने के लिए हमारे पास दोस्तों ये कुछ कार्डबोर्ड के टुकड़े हमने काट लिए हैं और अब हम इनको जोड़ के बनाएंगे एक स्पीकर जो कि JBL मॉडल का होने वाला है। तो दोस्तों आइए देखते हैं हमने ये कैसे बनाया। उससे पहले दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा जो स्पीकर है जो बनके तैयार हो चुका है और आप इसका लुक भी देख सकते हैं। और दोस्तों हमने इसमें 4 स्पीकर डाले हैं। और दोस्तों अब मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में।